आज मैं बाजार से एक ठंडे पानी की मटकी लेकर आ गया। फिर मैंने पुराने वाले मटके का पानी ठंडे वाले में डाल दिया और फिर सोचने लगा कि अब इसका क्या करें। तो कुछ देर सोचने के बाद मुझे एक आइडिया आया कि चलो गर्मियों के मौसम में चिड़ियों के लिए एक देसी फ्रिज बनाते हैं। फिर मैंने मटकी के ऊपर कुछ इस तरीके का शेप बनाया और फिर ग्राइंडर की सहायता से उसको अच्छे से काट दिया और फिर उसका सारा कचरा बाहर निकाल दिया और फिर कटे हुए बाग के छोटे छोटे टुकड़े किए और मटकी के अंदर रख दिए। फिर एक रस्सी ली और फिर मटकी के मुंह को ऊपर से बांध करके कुछ नीचे से इस तरीके से जुगाड़ करके बांध दिया और बांधने के बाद अब बनकर तैयार है हमारा देसी फ्रिज। तो चलो इसको एक पेड़ के ऊपर बांध देते हैं। यहाँ पर चिड़िया आराम से पानी पिएगी। तो अगर आपको ये सेवा अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।